हेलो हाय फ्रेंड्स हमको नमस्कार आमर एन वेल्डिंग एंड रिपेयर यूट्यूब चैनल रो आउ गोटे वीडियो रे आपण मान को स्वागत। तो आपण माने भी देखि पारत भी हमर पाखे पड़ी केते पाइप से पाइप के करबार के पड़वा जॉइंट। तो जानबार लगे आपण माने देखुत वीडियो के पूरा आउ दया कर चैनल के गोटे सब्सक्राइब कर देबी आ बेल आइकन के दबाई देबी। चलो वीडियो के स्टार्ट करमा। तो फ्रेंड्स मैंने काम आमर कंप्लीट हो सारी। वीडियो भल लगे लाइक शेयर कमेंट करेंगे आउ दयाकोरी आम चैनल के सब्सक्राइब कर देबे बेल आइकन के दबाई देबे। आपण मैंने भी जदि वेल्डिंग काम लगे जोगाजोग करबा के चाहू तो चैनल के सब्सक्राइब करूँ ओपन करूँ सेठाने आम नंबर अच्छी फोन करूँ। धन्यवाद। जय माता।